हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube चैनल वाइब्रेंट संगीता पे आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे काढ़ा। जब कभी मौसम बदलता है तो हम जल्दी बीमार हो जाते हैं या हमें खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। इन सब का कारण है कि हमारी इम्यूनिटी का स्ट्रॉन्ग ना होना। फ्रेंड्स, आज हम जो काढ़ा बनाएंगे वो हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने वाला है और कोरोना वायरस से भी हमें दूर रखेगा। फ्रेंड्स, तो हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, काढ़ा बनाना हम शुरू करें। काढ़ा बनाने के लिए हम एक बर्तन गैस पे रख देंगे। अब हम इसमें 1 गिलास पानी डालेंगे। अब हम इसमें लौंग डालेंगे। हम 5-6 लौंग ले रहे हैं। लौंग सर्दी, खांसी, अस्थमा, मधुमेह रोग में लाभदायक है। ये खून में शुगर की मात्रा को कम कर देती है और इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं। ये हम 5-6 लौंग इसमें डाल देंगे। इसमें हम अब 1 टुकड़ा दालचीनी का डाल देंगे। दालचीनी ब्लड शुगर लेवल को कम करती है, डायबिटीज़ में लाभदायक है, नींद ना आने, वजन कम करने तथा बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल में लाभदायक है। ये WBC यानी वाइट ब्लड सेल्स को बढ़ाने में मदद करती है। अब हम इसमें अजवाइन डालेंगे। अजवाइन बदलते हुए मौसम के कारण होने वाले सर्दी, जुकाम में लाभदायक है। पेट दर्द, गैस, अपच जैसे रोग में लाभदायक है। अजवाइन कफ से राहत दिलाती है। अब हम इसमें 5-6 दाने काली मिर्च के डाल देंगे। काली मिर्च में पेपराइन नामक तत्व पाया जाता है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, कब्ज से राहत दिलाती है, सर्दी, खांसी से बचाती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। अब हम इसमें 1 इंच अदरक का कद्दूकस करा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक खांसी, सर्दी, जुकाम, सूखी खांसी में लाभदायक है। ये अस्थमा में लाभदायक होती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं। ये हमारे पाचन को दुरुस्त करती है। अब हम इसमें 5-6 पत्ते तुलसी के डालेंगे। तुलसी के पत्ते हम पहले धुल लेंगे, उसके बाद में इसमें डालेंगे। तुलसी के पत्ते में विटामिन A, B, C, K पाए जाते हैं। इसमें कैल्शियम, आयरन, जिंक, मैग्नीशियम आदि गुण पाए जाते हैं। ये बैक्टीरियाओं को बढ़ने से रोकती है। खांसी, कफ, पेट दर्द आदि में लाभदायक है। अब हम इसमें 2 इलायची डाल देंगे। ये छोटी इलायची है, ये खाने में स्वाद को बढ़ाती है और डाइजेशन हमारा अच्छा करती है। गैस का फ्लेम हम ऑन कर देंगे और काढ़े को पकने देंगे। काढ़े को हम एक प्लेट से ढक देंगे, जिससे इसके सारे सत्व इसी में रह जाएं। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। ज़्यादा तेज आंच पे हमको इसको नहीं पकाना है, नहीं तो इसके सारे सब जल जाएंगे। अब हम इसको प्लेट से ढक देंगे। काढ़ा हमारा पक रहा है। अब हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें गुड़ की जगह हनी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ गुड़ डाल रही हूँ। आप छानते वक्त हनी मिक्स कर सकते हैं। ये हमने गुड़ डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और काढ़े को हम पकने देंगे। काढ़ा हमारा हो चुका है। अब हम इसको छानेंगे।
काढ़ा लगभग आधा हो चुका है। अब हम इसको थोड़ी देर प्लेट से ढक के थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद में हम इसको छान लेंगे। अब हम काढ़े को छानेंगे छन्नी से। काढ़ा हमारा भी गर्म है। काढ़े में हम लेमन डालेंगे टेस्ट के लिए, और इसमें थोड़ा सा हम काला नमक भी टेस्ट के लिए डाल लेंगे, जिससे इसका स्वाद अच्छा लगे। आप चाहें डालें, आप चाहें तो न डालें। काढ़ा हमारा रेडी हो चुका है। आप इसे पी सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, लेकिन बहुत छोटे बच्चों को ना दें। तो फ्रेंड्स, आप भी ये काढ़ा घर पे बनाइए और पीजिए। मैं भी ये काढ़ा डेली बनाती हूँ और पीती हूँ। और फ्रेंड्स, घर पे रहिए, अच्छा खाइए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।